आज मैं लेट उठा था तो मेरा मूड खराब हो गया था, जिसके कारण मैं टाइम से काम पे गया नहीं और मैं अभी जा रहा हूँ। अभी कुछ वीडियो बना के मूवीज़ रिव्यू के वीडियो बनाया हूँ। ये नाव क्रॉस कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं, और मैं जस्ट अभी जा रहा हूँ काम के लिए। ये आपको नज़ारा दिखा रहा हूँ मैं, नाव से मैं आपको नज़ारे दिखा रहा हूँ। ये है वर्सोवा विलेज और राइट साइड पड़ता है जेटी, मड जेटी, और इधर है वर्सोवा जेटी। मेरे को वीडियो बनाने के लिए किसी कारण से मना किया गया था नाव के अंदर। ये देखो मैं यहाँ से उतर चुका हूँ और यहाँ पे पब्लिक कितनी है। ये सारे जो है ये बोट से ही जाएंगे, तो आप देख सकते हैं। ये बाइक वगैरह भी जो है वो बोट से ही जाएगा। और ये इतनी पब्लिक है, ये पूरी लाइन लगी हुई है। ये सब बोट से दिन भर में ऐसे ही आना जाना चलता है। यहाँ से आने जाने के लिए आपको 5 रुपये का चार्ज लगता है, और यहाँ से आने जाने के लिए आपको 5 रुपये का चार्ज लगता है। और बाइक के साथ आपको लगभग 15 रुपये बाइक का, 5 रुपये आपका चार्ज लगता है। और ये पार्किंग है। वर्सोवा के घर जो है जो पास चिपके हुए हैं, तो उनको बाइक वगैरह रखने नहीं होता है, तो वो लोग यहाँ पार्क करते हैं। ये पार्किंग का 700 रुपये महीना है। मैं भी अपना बाइक जो है यहीं पार्क करता हूँ। स्कूटी, रेंटेड स्कूटी जो है यहीं पार्क करता हूँ। और ये मेरी स्कूटी खड़ी हुई है, आप देख सकते हैं, ये मेरी स्कूटी। सो अब मैं अपना चाबी लगाता हूँ और फिर चलता हूँ। मैं आपको वर्सोवा विलेज दिखाता हूँ यहाँ है कैसा। दिस इज़ वर्सोवा विलेज, जिसकी गली बहुत पतली है। ट्रैफिक बहुत जाम होता है, बहुत से गाड़ी आते हैं, ऑटो वगैरह का भीड़ रहता है। ये वर्सोवा विलेज ही है। ये पूरा आसपास जो है यहाँ सब रेंट से रखते हैं। एस्पायर एक्टर आपको यहाँ मिल जाएंगे, सारे रेंट से यहाँ पे आपको एस्पायर एक्टर ही मिलेंगे, जो स्ट्रगल कर रहे हैं और जो छोटे मोटे रोल करते हैं, या फिर जो भी यहाँ लगभग आपको एस्पायर एक्टर ही मिलेंगे। और ये मछुआरों का एरिया है। कम पड़ता है, इसलिए यहाँ आपको सारे एस्पायर एक्टर मिलेंगे। तो जब मैं यहाँ आया था तो मैं भी यहीं रहता था, और थोड़ा कॉस्टली था, मेरे को कॉस्टली लगा एरिया। 15,000 रुपये रेंट था, बहुत ज़्यादा महंगा था। तो मैं इसलिए मड जेटी की तरफ रहने के लिए चले गया। वहाँ मेरे को 7,000 रुपये रेंट पड़ता है। अचानक से बारिश स्टार्ट हो गया, मेरे को काम चालू करना है, और बारिश स्टार्ट हो चुका है। और मुझे जस्ट अभी याद आया कि घर पे घर पे मेरे को लगता है कि ही काम करना पड़ेगा। सो दिस इज़ माई फर्स्ट बोलो या वीडियो बोलो, लेकिन ये मेरा फर्स्ट वीडियो है, तो मैं फुल सही डाल रहा हूँ। मैं ट्राई कर रहा हूँ बनाने का, और ऐसे ही बनाते रहूँगा। और मैं सोचा हूँ कि एक चैलेंज देंगे, जिसमें एक इंडियन लड़की से हम पूछेंगे कि उसके लिए प्यार क्या होता है, और एक फॉरेनर लड़की से पूछेंगे कि उसके लिए प्यार क्या होता है। सो और उस पर वीडियो बनाएंगे। सो आगे का वीडियो देखने के लिए